Pigeon Joy single pot electric rice cooker unboxing. এটা Joy single pot electric rice cooker. Power 400 watt. Capacity 1 liter. Warranty 1 year for product. Warranty 5 year for heating element. ଏଠି accessories रे तीनटा जिनस आम खोलिक देखा अच्छी कि ना ता भर ये प्राइस लिखाई 2745 किंतु मु फ्लिपकार्ट ऑर्डर करी मत मात्र 1018 टଙ୍କା पड़ा एमती किसी पैकेजिंग रे आसो फ्लिपकार्ट रू देखिए खोली कौन अच्छी ता भर सब भल पैकिंग रे आछी एटा गोटे लिडटा देछि साइड करिया एटा गोटे सर्व करिया पे चम्मच भल क्वालिटी भी अच्छी गोटे कप देछि मेजरमेंट कप गोटे एथिरे पानी आ राइस मेजरमेंट करे पे एटा राइस कुक करने यहाँ गोटे छना टाइप देछि राइस कुक कला बेला यूज करने क्वालिटी भल अच्छी बाकी जना पड़ो राइस कुक कले ठीक ठाक हो कि नहीं यहाँ हूँ तार मेन यूनिट जोटा कि हिट कर राइस कुक करने बिल्ड क्वालिटी मस्त अच्छी पूरा बाकी यूज कले जाना पड़ो कि ठीक ठाक हो कि नहीं यूनिट आसो ये तार स्विच रही कुक एंड वार्म दुईटा ही ऑप्शन अच्छे यहाँ जलिले कुक यहाँ वार्म ये स्विच गोटे देछि अप डाउन हम ऑटो ऑफ भी अच्छी खोल भर तो किसी ना पैकेजिंग एमती किसी मैनुअल फानुअल ना बोधे नहीं आ किसी मैनुअल भी नहीं सत्य ना ये गोटे आ भर गोटे मैनुअलटे छोट मैनुअलटे जना पड़ा यहाँ गोटे मैनुअलटे आसी सब किसी मेंशन थी आई थिंक केमी कौन यूज करवा कौन करा ये तार सब डायग्राम विषय सब देछि यहाँ वारंटी कार्ड भी ये अच्छे तेणु यहाँ को रखा पड़ो वारंटी क्लेम करने यहाँ आवश्यक हम यहाँ 1 लिटर अच्छी भल क्वालिटी अच्छी जिनस भल अच्छी रोषे कले जना पड़ो एक्चुअली कौन केमी रोषे
ହେଉଛି ଠିକ୍ଠାକ୍ ହେଉଛି କି ନାହିଁ। ଆଉ ଗୋଟେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ କରିବା, ରାଇସ୍ କୁକ୍ କରିକି ଦେଖିବା କେତେ କ'ଣ ଟାଇମ୍ ଲାଗୁଛି, ଜଲ୍ଦି ହେଉଛି କି ଲେଟ୍ ହେଉଛି, ଭାତର କ୍ୱାଲିଟି ଭଲ ହେଉଛି କି ନାହିଁ। ଆଉ ଗୋଟେ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ କରିଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ପୋଷ୍ଟ କରିବି।